मैं आपका दोस्त अभिषेक एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आ चुका हूँ और इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जो भी इस वीडियो को देख रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और जो भी इस चैनल पर नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, और हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि हमने देखा होगा कि जब हमारे पास किसी पर्सन की कॉल आती है तो केवल एक ही रिंगटोन बजती है, और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि हम अलग अलग पर्सन के लिए अलग अलग रिंगटोन सेट कर सकते हैं जो कि आपकी फेवरेट हो। और ज़्यादा टाइम न लेते हुए मैं आपको ले चलता हूँ अपनी मोबाइल स्क्रीन पर, इसलिए आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना, तो तभी आप समझ पाओगे कि इस वीडियो में एक्चुअली आपको बता क्या रहा हूँ। हाँ, तो मैं आ चुका हूँ अपनी मोबाइल स्क्रीन पर, और मोबाइल स्क्रीन पर आने के बाद मुझे खोलनी मोबाइल की सेटिंग। तो मैं खोलता हूँ मोबाइल की सेटिंग। मोबाइल की सेटिंग खुल चुकी है। मोबाइल की सेटिंग खुलने के बाद उस ऑप्शन पे जाना है जिस पे रिंगटोन या अलार्म टून वगैरह सेट होती हैं। तो नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद हमें दिख रहा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस वाले ऑप्शन पे जाएंगे। इस वाले ऑप्शन पे जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और नीचे देखेंगे रिंगटोन एंड मैसेज टून का ऑप्शन आ रहा है। तो ये वीडियो जो मैंने बनाया है ये रिंगटोन के ऊपर है, तो मैं रिंगटोन वाले ऑप्शन पे जाता हूँ। यहाँ जाने के बाद आप देखेंगे सामने काफ़ी सारी रिंगटोन आ रही होगी, तो आप इनमें से चाहे जो भी सिलेक्ट कर सकते हो जो आपकी फेवरेट हो, या फिर आप फाइल से भी सिलेक्ट करना चाहो तो फाइल से भी सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन ये वाली रिंगटोन केवल सभी पर्सन के लिए बजेंगी। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप अलग अलग पर्सन के लिए अलग अलग रिंगटोन सेट कर सकते हो, वो कैसे। तो इसके लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसे बैक कर देता हूँ। बैक करने के बाद मैं खोलता हूँ अपने डायलर ऑप्शन, और डायलर ऑप्शन ओपन हो चुका है, और साइड में दिख रहा हो कॉन्टैक्ट का। कॉन्टैक्ट पे जाते हैं। कॉन्टैक्ट में जाने के बाद आप अपने फैमिली में जिस किसी के में भी रिंगटोन लगाना चाहो तो आप उसे सर्च कर लेना। तो ऊपर आपको दिख रहे होंगे दो कॉन्टैक्ट, इसमें से मैं दूसरे नंबर का कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करता हूँ जो कि साहिल के नाम से है, इस नाम से। अब ऊपर आप देख सकते हैं एडिट का ऑप्शन आ रहा होगा। एडिट वाले ऑप्शन पे जाऊँगा मैं। यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं, उसका नाम या मोबाइल नंबर वगैरह लिख सकते हैं। और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सामने ऑप्शन दिख रहा होगा रिंगटोन का, और सामने इसमें डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट है अभी, जो कि फ़ोन की रिंगटोन है। आप इसमें से चाहें यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर फाइल से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फाइल से मैं अभी सिलेक्ट करके बता देता हूँ आपको। ये आईफोन का रिमिक्स है, जो कि अच्छा लगता है मेरे को। तो ये आईफोन का रिमिक्स सेट हो चुका है। इसके लिए हमें अभी बैक करना है। बैक करने के बाद आप ऊपर ऑप्शन दिख रहे होंगे सेव का, तो इस सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये वाला आईफोन की रिंगटोन अभी सेव हो चुकी है इसमें। तो जब भी ये साहिल मेरे को कॉल करेगा, यानी कि मेरा भाई जब भी मेरे नंबर पे कॉल करेगा, तो ये आईफोन की रिंगटोन उसके लिए बजेगी। और बाकी और पर्सन के लिए तो मैंने रिंगटोन सेलेक्ट नहीं करी है, तो उनके में नॉर्मली रिंगटोन बजेगी। तो आप चाहो जिसके में सेलेक्ट करना चाहो उसके में आप उनके प्रोफाइल पे जा कर के सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं अब पहले नंबर की प्रोफाइल पे चला जाता हूँ। इस पे देख सकते, इसमें भी मैंने एक रिंगटोन सेलेक्ट करी है फाइल से। जब भी ये मेरे को कॉल करेगा तो इसके लिए ये वाला गाना बजेगा, पिकाचू। ठीक है, तो मैं जाता हूँ बैक। आप इस तरीके से अपने फ्रेंडों के लिए लगा सकते हैं, आप जिसके में भी लगाना चाहें। जैसे कि मैं कोई सा भी सिलेक्ट कर लेता हूँ कॉन्टैक्ट, अजीत भैया नाम से इस कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इस कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करने के बाद एडिट वाले ऑप्शन में जाएंगे। सेम वही प्रोसेस करनी है जो कि पहले की थी। अभी आप देख सकते हो यहाँ रिंगटोन यानी कि डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट है। डिफ़ॉल्ट यानी कि नॉर्मल टून सेलेक्ट है, जो कि जब भी किसी का फ़ोन आएगा तो रियलमी की टून बजेगी। इस तरीके से आप इसमें भी अपनी फेवरेट रिंगटोन सेट कर सकते हो। लेकिन अभी तो मैं इसे बैक कर देता हूँ और चलते हैं अपने पुराने वाले कॉन्टैक्ट पे। पुराना वाला कॉन्टैक्ट ये था साहिल नाम से। आप देख सकते हो इसमें अभी भी रिंगटोन सेट है। तो इसे कंफर्म करने के लिए मैं एक बार इस नंबर पे कॉल लगा के दिखा देता हूँ आपको। हाँ, तो आपने देखा होगा कि जो अभी मैंने इस नंबर पे कॉल किया तो जो कि मैंने जो रिंगटोन सेट की थी वो रिंगटोन बजी।
इस तरीके से आप किसी भी नंबर पे जो आप फेवरेट गाना लगाना चाहें वो लगा सकते हैं, और इस तरीके से आप अलग अलग नंबर पे अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हैं। आई होप ये आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और सपोर्ट करो भाई को।